अपने गांव की मिट्टी की एक अलग ही खुशबू होती है। उसी मिट्टी पर रोज सुबह एक लड़की गुजरती थी, नैना। सालिन सी प्यारी सी, जब वो चलती थी ना, लगता था जैसे हवा भी रुक के देख ले। वीर खेत में काम करता था, और जब जब नैना को देखता दिल में एक अजीब सी हल्कापन आ जाता। बस चुपचाप मुस्कुरा देता और वापस हाल चलाने लगता। एक दिन तो बादल टूट पड़े। बारिश इतनी तेज हुई कि नैना बीच रास्ते में अटक गई। पता नहीं कैसे पैर चल पड़े। मैंने छतरी उठाया और सीधा उसके पास पहुंच गया। आइए, भीग जाएंगी, मैंने धीरे से कहा। वो मुस्कुराई हल्की सी, और हम दोनों एक ही छतरी के नीचे चल दिए। उस दिन पहली बार हम खुलकर हंसे। पता ही नहीं चला कि कैसे दोस्ती बढ़ने लगी, कैसे बातें गहरी होती गईं। हर सुबह मैं बीज बोता और दूर से नैना को आते देख दिन बन जाता। फिर एक शाम सूरज धीरे धीरे ढल रहा था। मैंने हिम्मत करके एक छोटा सा फूल तोड़ लिया, नैना के सामने रखा और बोला, ये आपके लिए। वो शर्मा गया, उसकी वो मुस्कुराहट। अरे साहब, आज तक खेत हवाओं में महकती है। उसी ढलते सूरज के नीचे हमारा प्यार हरियाली की तरह खिल उठा। उस पल जब नायना ने वीर के हाथ से वह फूल लिया, दोनों के बीच कुछ गहराई से बदल गया था। नायना की आंखों में चमक थी, आभार भी, और उभरता हुआ प्रेम भी। पहली बार वीर ने महसूस किया कि शायद नायना के मन में भी वही भाव जगने लगे हैं। अगली सुबह गांव की हवा कुछ और ही मीठी लगी। नायना ठहर कर हल्की लाज से वीर को बोली, नमस्ते वीर जी। बस इतना सा शब्द वीर के पूरे दिन की मुस्कान बन गया। बीज बोते वक्त भी वही नरमी उसके चेहरे पर तैरती रही। अब दोनों की बातें बढ़ने लगी। कभी पानी की मटकी देना, कभी गर्म चाय पहुंचा देना, कभी हल्की सी हंसी, जैसे जीवन धीरे धीरे दोनों को और करीब ला रहा हो। वीर नायना को खेत दिखाता, फसलों की बातें सुनाता, और नायना प्रेम से मन लगाकर सुनती रहती। गांव वाले उनकी बढ़ती निकटता देखकर मुस्कुरा देते, पर दोनों अपनी ही छोटी सी दुनिया में खोए रहते। फिर भी वीर के मन में एक हल्का डर था। क्या एक साधारण किसान नायना जैसी लड़की के योग्य है? यही प्रश्न उसे भीतर ही भीतर चुभता रहता। एक शाम जब ढलते सूरज की लालिमा पूरे खेतों पर बिखर रही थी, नायना स्वयं वीर के पास आई। हवाएं थम सी गईं, रोशनी मुलायम हो गई, और वह धीरे से बोली, वीर, तुम्हारे साथ बहुत अच्छा लगता है। वीर ठिठक गया। उसने पहली बार नायना की आंखों में सीधे देखा। वहां न डर था, न संकोच, सिर्फ सच्चाई और अपनापन। मानो प्रकृति भी उस क्षण को महसूस कर रही हो। फसलें हिलना छोड़ चुकी थीं, हवा चुप हो गई थी, और तभी वीर ने अपने दिल की बात कह दी। नायना, तुम साथ हो तो सब कुछ खूबसूरत लगता है। नायना शर्माकर मुस्कुरा दी और धीमी आवाज में बोली, मैं हूं ना। उस एक पल में उनकी दोस्ती गहरी मोहब्बत में बदल गई। गांव की हरियाली उनके प्रेम की साक्षी बन चुकी थी। शादी का दिन आ चुका था। गांव की छतों पर रंग बिरंगी पतंगे उड़ रही थी, और वीर अपने आंगन में धोती और सफेद पगड़ी पहने हल्का सा शर्माया खड़ा था। इतना मजबूत शरीर, पर आज दिल से बच्चा लग रहा था। तभी नायना आई, नीली साड़ी, गजरा, और वो मीठी सी मुस्कान, जैसे पूरा आसमान उसी पर ठहर गया हो। वीर की सांसें एक पल को रुक गईं, बस रुक गई। गांव भर में ढोलकी, नगाड़ा और ढोलक की आवाजें गूंज उठी। बच्चे, बूढ़े, औरतें सब नाच रहे थे, और भीड़ के बीच वीर और नायना चुपके चुपके एक दूसरे को मुस्कुरा कर देखते रहे। दियों की रोशनी में दोनों के चेहरे चमक रहे थे। जब वीर और नायना साथ बैठकर पहली बार एक दूसरे का हाथ थामे, तो जैसे पूरा गांव उनके प्यार का गवाह बन गया। शादी के बाद आंगन में बड़ा सा बोझ लगा। गरम गरम रोटियां, सब्जी, मिठाइयां, और सबकी हंसी से घर भर गया। बीच में बैठा नवविवाहित जोड़ा, वीर और नायना, पहले ही दिन नए जीवन का स्वाद चख रहे थे। रात गहराती गई, पर खुशियां और जगमगाती गईं। फेरी लाइट्स की रोशनी में धूल की थाप पर वीर और नायना ने अपनी नई जिंदगी का पहला पल साथ बिताया, और गांव की हर गली ने कहा, आज एक नई कहानी जन्मी है, तो लाइक और सब्सक्राइब कर दो। मंडप सजा हुआ था। बीच में पवित्र अग्नि जल रही थी। मंत्रों की धीमी गूंज हवा में फैल रही थी। दियों की रोशनी में पूरा गांव खामोशी से उस पवित्र पल का गवाह बन रहा था। वीर आगे बढ़ा, नायना का हाथ थामा। दोनों साथ खड़े हुए। दिल तेज धड़क रहे थे, और नजरें अपने आप झुक गईं। अग्नि के चारों ओर दोनों ने 7 फेरे लिए। हर फेरे के साथ एक वादा जुड़ा, सुख में साथ,
दुख में साथ और उम्र भर का भरोसा। फिर वो पल आया। वीर ने कांपते हाथों से नायना के गले में मंगलसूत्र पहनाया। नायना की आंखें नम हो गईं, पर होठों पर हल्की सी मुस्कान थी। वीर ने धीरे से नायना की मांग में सिंदूर भरा। वक्त थम गया। उस एक पल में नायना सिर्फ लड़की नहीं रही, वो वीर की जीवन संगिनी बन गई। तालियां गूंज उठीं, ढोल की हल्की थाप बजी, चेहरों पर मुस्कान थी। पूरा गांव एक नई कहानी, एक नए जीवन का जश्न मना रहा था। नायना मायके के आंगन में खड़ी थी, चारों तरफ अपने लोग, लेकिन हवा में अजीब सी खामोशी। आज हंसी के इस आंगन से उसकी विदाई होने वाली। माँ ने नायना के सिर पर हाथ रखा। आंखें नम थी, पर होठों पर दुआ। कुछ कहे बिना ही सारा प्यार उस छुअन में उतर आया। पिता ने चुपचाप नायना के आंचल में दुआ बांध दी। नजरें झुकी हुई थी, दिल भरा हुआ था। आज बेटी पराई होने जा रही। नायना मुड़ी और आखिरी बार अपने घर की दहलीज को देख। वही बचपन छूटा, वही यादें रह गई। आंखें अपने आप भर आई। वीर पास खड़ा था, खामोश, मजबूत। उसकी आंखों में सिर्फ एक वादा था, अब नायना की हर खुशी उसकी जिम्मेदारी है। डोली उठी, धीरे धीरे आगे बढ़ी। पूरा गांव नम आंखों से देखता रहा। एक बेटी विदा हुई, एक नई कहानी शुरू होने चली। वीर के घर की दहलीज पर दिया जल रहा था, उसकी रोशनी जैसे नायना का स्वागत कर रही हो। आज ये घर उसका अपना बनने वाला था। नायना ने हल्की मुस्कान के साथ कलश को पैर से गिराया। चावल बिखर गए, जैसे समृद्धि और खुशियां इस घर में फैल गई हो। एक शुभ शुरुआत। नायना ने धीरे से घर के अंदर कदम रखा। नजरें झुकी हुई थी, लेकिन दिल में नए सपनों की रोशन। वीर और नायना आमने सामने, नजरें मिली और बिना शब्दों के एक नया वादा हुआ। एक नया घर, एक नई जिंदगी और साथ चलने का सफर शुरू हो गया।